सर्दी खांसी ने परेशान कर दिया? घर का ये सिंपल और देसी इलाज ट्राई करो। गर्म पानी में अदरक और तुलसी उबालो, इस काढ़े को हल्का गर्म पी लो, गले को राहत मिलेगी। शहद और हल्दी का पेस्ट भी ले सकते हो, इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करेगा। पर बहुत ज्यादा खांसी हो या सांस लेने में दिक्कत हो, डॉक्टर के पास जरूर जाओ। ऐसे और हेल्थ टिप्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब करो और अपना ख्याल रखो।